नादरीन, जब आप छींकते हैं तो आपका जिस्म हवा, जरासीम और नमी को मुंह और नाक के जरिए खारिज करता है। कुछ मुतालियात से पता चलता है कि छींक 93 मील फी घंटा की रफ्तार से हवा को बाहर निकाल सकती है और अगर आप इसे रोकने की कोशिश करते हैं तो आप बहुत बड़ा नुकसान उठा सकते हैं। नादरीन, अगर आप छींक के दबाव को रोकते हैं तो इससे कान के पर्दे फट सकते हैं, गले में जलन हो सकती है और बदतरीन सूरतों में आपके दिमाग या आंखों में खून की शरियानें फट सकती हैं और आप मर सकते हैं। इसलिए छींक को रोकने की कोशिश मत करें।